ਇਸ ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਰਮੇਸ਼ ਐਗਜ਼ਾਮ ਪੇਪਰ ਚੈਨਲ 'ਤੇ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ 9ਵੀਂ ਜਮਾਤ ਦੇ ਸਾਇੰਸ ਪੇਪਰ ਜਿਹੜੇ ਨਵੰਬਰ ਐਗਜ਼ਾਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ। ਅਤੇ ਜਿਹਦੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਪਾਠ ਏ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੇ, ਸਾਰਾ ਸੋਲਵ ਕਰਨਾ ਸੀ ਪ੍ਰਸ਼ਨ। ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਸਾਡਾ ਪਹਿਲਾ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈ ਪਾਰਟ 1 ਵਿੱਚ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਿੱਕ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਨਾਲੇ ਆਂਸਰ ਵੀ ਟਿੱਕ ਕਰ ਦਾਂਗੇ। ਆ ਜਾ, ਰਦਰ ਫੋਰਡ ਦੇ ਅਲਫਾ ਕਣਕ ਡਾਓ ਪ੍ਰਯੋਗ ਕਿਸ ਦੀ ਖੋਜ ਲਈ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਸੀ, ਕਿਸ ਦੀ ਖੋਜ ਲਈ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਸੀ? ਆਂਸਰ ਆ ਜਾਣਾ ਪਰਮਾਣੂ ਔਰ ਨਿਊਕਲੀਅਸ। ਦੂਸਰਾ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆਪਣਾ, ਇੱਕ ਤੱਤ ਦੇ ਸਮਾਨਤਕ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੇ ਹਨ, ਤੱਤਾਂ ਦੇ ਸਮਾਨਤਕ ਕੀ ਵਿੱਚ ਕਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੇ ਹਨ? ਨਿਊਕਲੀਅਸ ਦੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਸੰਖਿਆ, ਥਰਡ ਆਪਸ਼ਨ ਆ ਜਾਣੀ। ਸੀ ਐੱਲ ਆਇਨਾ ਵਿੱਚ ਸੰਯੁਕਤਾ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਾਂ ਦੀ ਸੰਖਿਆ ਕਿੰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਸੀ ਐੱਲ ਦੇ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨ ਸੰਖਿਆ 8 ਜਾਣਾ। ਸੋਡੀਅਮ ਦੇ ਸਹੀ ਵੰਡ ਹੇਠ ਦਿੱਤਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜੀ ਹੈ? 2 8 1 ਹੁੰਦੇ ਆ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਇਹਨੂੰ ਉੱਪਰ ਦੇਖ ਲੈਣਾ। ਫੋਰਥ ਆਪਸ਼ਨ ਆ ਰਿਹਾ, ਫੋਰਥ ਆਪਸ਼ਨ ਹੀ ਹੈ ਰਾਈਟ ਆਂਸਰ ਆ ਜਾਣਾ, ਫੋਰਥ ਆਪਸ਼ਨ। ਆਪਣਾ ਨੈਕਸਟ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਪੰਜਵਾਂ ਕੁਸ਼ਚਨ ਰਹਿ ਗਿਆ ਸੀ ਨਾ ਆਪਣਾ, ਸੋ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣਾ ਕੀ ਆ। 1 ਕਿਲੋ ਵਾਟ ਪ੍ਰਤੀ ਘੰਟਾ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਜੂਲ ਹੁੰਦੇ ਹਨ? 36 × 10^5 ਜੇ ਹੁੰਦਾ, ਬਟ ਇਹਦੇ 3.6 ਤਾਂ ਲਿਖਿਆ ਵੀ, ਆਈ ਥਿੰਕ ਦੂਜਾ ਆਪਸ਼ਨ ਆਊਗਾ, ਇਹਦਾ ਦੇਖ ਲਿਓ, ਬਾਕੀ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਕੀਤੇ ਆ। ਆਮ ਮਨੁੱਖ ਲਈ ਸੁਣਨ ਯੋਗ ਸੀਮਾ ਕਿੰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? 20 ਤੋਂ 20,000 HZ, ਠੀਕ ਆ। ਪ੍ਰਸ਼ਨ 7 ਹੇਠ ਲਿਖਿਆ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜੀ ਇੱਕ ਛੂਤ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ? ਇਹ ਕੁਸ਼ਚਨ ਮੇਰੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਨੇ ਗਲਤ ਪਾਇਆ, ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਿਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਹੇਠ ਲਿਖਿਆ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੀ ਛੂਤ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਾ ਡੇਂਗੂ ਆ, ਨਾ ਟਾਈਫਾਇਡ ਅਤੇ ਨਾ ਹੀ ਇਨਫਲੂਐਂਜ਼ਾ, ਏਡਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਛੂਤ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ, ਆਈ ਥਿੰਕ ਏਡਸ ਆਊਗਾ। ਹੇਠ ਲਿਖਿਆ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜੀ ਬਿਮਾਰੀ ਮੱਛਰ ਦੁਆਰਾ ਨਹੀਂ ਫੈਲਦੀ? ਦਿਮਾਗੀ ਬੁਖਾਰ, ਬਾਕੀ ਮਲੇਰੀਆ, ਟਾਈਫਾਇਡ, ਡੇਂਗੂ ਸਾਰੇ ਮੱਛਰ ਦੁਆਰਾ ਹੀ ਫੈਲਦੇ ਆ। ਆਪਣਾ ਪਾਠ ਵਿੱਚ ਬੀ ਵਿੱਚ 2 ਮਾਰਕਸ ਦੇ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆ ਜਾਣੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਦੇਖੋ ਆ ਦੇਖ ਲਿਖਿਆ ਨਾ 2 ਮਾਰਕਸ ਦਾ ਕੁਸ਼ਚਨ, ਹਰੇਕ ਪ੍ਰਸ਼ਨ 2 ਮਾਰਕਸ। ਆਪਣਾ ਫਸਟ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈ, ਜੇ ਸੈਮਸੰਗ ਦੇ ਪਰਮਾਣੂ ਮਾਡਲ ਦੀਆਂ ਕੀ ਖਾਮੀਆਂ ਹਨ? ਸੋ ਆਂਸਰ ਪਰ ਚੱਲਦੇ ਆਪਾਂ, ਆਂਸਰ ਹੈ ਆਪਣਾ ਆ ਰਿਹਾ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਅਤੇ ਆਂਸਰ ਇਹ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ। ਉੱਤਰ, ਇਹ ਮਾਡਲ ਰਦਰਫੋਰਡ ਦੇ ਅਲਫਾ ਕਣਕ ਡਾਓ ਪ੍ਰਯੋਗ ਦੀ ਵਿਆਖਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ, ਇਸ ਮਾਡਲ ਦਾ ਕੋਈ ਪ੍ਰਯੋਗੀ ਆਧਾਰ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸੋ ਨੈਕਸਟ ਕੁਸ਼ਚਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆਪਣਾ ਕੀ ਹੈ। ਅਗਲਾ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈ ਆਪਣਾ, ਸੋਰੀ ਉੱਪਰੋਂ ਦੂਸਰਾ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈ, ਰਦਰਫੋਰਡ ਦੇ ਪਰਮਾਣੂ ਮਾਡਲ ਦੀ ਖਾਮੀਆਂ ਲਿਖੋ। ਸੋ ਆਂਸਰ ਪਰ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਆਂਸਰ ਇਹ ਲਿਖਿਆ ਉੱਤਰ, ਇਹ ਮਾਡਲ ਪਰਮਾਣੂ ਦੀ ਸਥਿਰਤਾ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝਾ ਸਕਿਆ। ਦੂਸਰਾ, ਇਹ ਮਾਡਲ ਹਾਈਡਰੋਜਨ ਅਤੇ ਹੋਰ ਪਰਮਾਣੂਆਂ ਦੇ ਸਪੈਕਟ੍ਰਮ ਬਾਰੇ ਵਿਆਖਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ, ਠੀਕ ਆ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਸ਼ਚਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆਪਣਾ ਕੀ ਹੈ। ਤੀਸਰਾ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈ ਆਪਣਾ, ਅਸੀਂ ਕਦੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਾਰਜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ? ਸੋ ਆਂਸਰ ਪਰ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ, ਆਂਸਰ ਆ ਜਾਣਾ, ਕਾਰਜ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਜਦੋਂ ਕਿ, ਫਸਟ ਪੁਆਇੰਟ ਲਿਖਣਾ ਤੁਸੀਂ, ਵਸਤੂ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਬਲ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ। ਦੂਸਰਾ ਪੁਆਇੰਟ ਲਿਖਣਾ, ਬਲ ਦੀ ਦਿਸ਼ਾ ਜਾਂ ਉਲਟ ਵਿੱਚ ਵਸਤੂ ਕੁਝ ਵਿਸਥਾਪਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ, ਠੀਕ ਆ। ਬਸ ਇੰਨਾ ਲਿਖ ਦਿਓ, 2 ਨੰਬਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ 2 ਪੁਆਇੰਟਾਂ ਵਿੱਚ, ਠੀਕ ਆ। ਆਪਾਂ ਨੈਕਸਟ ਕੁਸ਼ਚਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਕੀ ਆ। ਚੌਥਾ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈ ਆਪਣਾ, ਮੰਨ ਲਓ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਿੱਤਰ ਨਾਲ ਚੰਦਰਮਾ ਉੱਤੇ ਗਏ ਹੋ, ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਿੱਤਰ ਦੁਆਰਾ ਉਤਪੰਨ ਧੁਨੀ ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਹੋ? ਆਂਸਰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆਪਾਂ ਕੀ ਹੈ। ਆਂਸਰ ਉੱਤਰ ਆ ਜਾਣਾ, ਚੰਦਰਮਾ ਉੱਤੇ ਵਾਯੂਮੰਡਲ ਦੀ ਅਣਹੋਂਦ ਕਾਰਨ ਧੁਨੀ ਦਾ ਸੰਚਾਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਇਸ ਲਈ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਿੱਤਰ ਦੁਆਰਾ ਉਤਪੰਨ ਧੁਨੀ ਚੰਦਰਮਾ ਉੱਤੇ ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਸਕਦੇ, ਠੀਕ ਆ। ਉੱਤਰ ਆ ਜਾਣਾ, ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਸਕਦੇ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈ ਆਪਣਾ, ਪੰਜਵਾਂ, ਚੰਗੀ ਸਿਹਤ ਦੀਆਂ ਕੋਈ 2 ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੱਸੋ, ਠੀਕ ਆ। ਆਪਾਂ ਆਂਸਰ ਪਰ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ, ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਕੀ? ਫਸਟ ਆ ਜਾਣੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰਾ ਆਲਾ ਦੁਆਲਾ ਅਤੇ ਵਾਤਾਵਰਣ ਹੋਣਾ। ਦੂਸਰਾ ਆ ਜਾਣਾ, ਵਧੀਆ ਸਰੀਰਕ, ਮਾਨਸਿਕ, ਸਮਾਜਿਕ ਸਥਿਤੀ ਹੋਣਾ। ਬਸ ਇਹੀ ਸੀ ਆਂਸਰ, ਇੰਨਾ ਕੁ ਲੈ ਦਿਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ 2 ਮਾਰਕਸ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ। ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਂਦਾ ਪਾਰਟ ਸੀ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹਨ, ਹਰੇਕ ਪਾਸ ਦੇ 3 ਮਾਰਕਸ ਦੇ ਹੋ, 3 ਮਾਰਕਸ ਦੇ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆ ਗਏ। ਪਹਿਲਾ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈ, ਉਦਾਹਰਣ ਸਹਿਤ ਵਿਆਖਿਆ ਕਰੋ ਕਿ ਪਰਮਾਣੂ ਸੰਖਿਆ, ਪੁੰਜ ਸੰਖਿਆ ਅਤੇ ਸਮਸਥਾਨਕ। ਸੋ ਆਂਸਰ ਪਰ ਚੱਲਦੇ ਆ, ਸੋ ਉੱਤਰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆਪਾਂ। ਪਰਮਾਣੂ ਸੰਖਿਆ,
किसे परमाणु न्यूक्लियस में मौजूद प्रोटोनों की गिनती को परमाणु संख्या कहते हैं? उदाहरण वजो कार्बन, न्यूक्लियस वजो 6 प्रोटोन हैं, इसलिए इसकी परमाणु संख्या 6 है। अड़ा पूर्ण संख्या किसे परमाणु के न्यूक्लियस में मौजूद प्रोटोनों और न्यूट्रॉनों की जोड़ को पूर्ण संख्या कहते हैं? उदाहरण वजो कार्बन के न्यूक्लियस में 6 प्रोटोन हैं, 6 न्यूट्रॉन हैं, इसलिए इसकी पूर्ण संख्या 6 है। तीसरा अपना पूछा है समस्थानक या आइसोटोप। समस्थानक एक ही तत् है परमाणु हैं जिन्हों की पूंज संख्या वक् वक् होंगी है। उदाहरण वजो कार्बन के समस्थानक C2 और C4 हैं। सस्ता पुछ संभाविक ये पूछे नहीं सी बस इन्हें पूछे तू ठीक है। नैक्सट क्वेश्चन की अपना पढ़ते हैं। अपने तो नैक्सट क्वेश्चन पूछा गया दूसरा क्वेश्चन पार्ट सी का। एक लैंप 1000 J बिजली ऊर्जा 10 S बिच बरता है, इस दी शक्ति कितनी है? सो आंसर पर चलते हैं। और तो तुसे इस तरह लिखना कार्ज W बराबर 1000 समा मतलब टाइम ना टी ना प्रोवाइड करते कार्ज नू W ना ते शक्ति नू पी ना ते लिख देना पी बराबर WT 1000 जो 10 जना 10 नू भाग देना सी ठीक है ते भाग देना निशान नहीं पाया तो भाग दे के अपने को 100 वॉट आ जाना बस यही सी आंसर यदा। इस तरह तो इतने भाग का निशान आना मैं तुम्हें इदा ही पा देना ये ना बटा पा देना इतने बटा 10 1000 लिखना 1000 बटा 10 कटिंग कर दो 100 वॉट आंसर आ जाना ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते अपना की है। थर्ड क्वेश्चन है अपना ध्वनि का उच्चापन और तीव्रता विच अंतर दसो। सो आंसर पढ़ते आप की है पहले आप पढ़ते ध्वनि का उच्चापन। फर्स्ट पॉइंट अपना उच्चापन दसदा है कि कोई ध्वनि किसी स्रोते किन्नी उच्ची या धीमी सुनती है। दूसरा पॉइंट उच्चापन ध्वनि के आयात उत्ते निर्भर करता है। तीसरा पॉइंट उच्चापन की इकाई डेसीबल है। ध्वनि की तीव्रता हम पढ़ते हैं आप फर्स्ट पॉइंट अपना है ध्वनि की तीव्रता ध्वनि द्वारा ध्वनि की तीव्रता ध्वनि द्वारा लिजाई जा रही इकाई खेत्रफल विच ऊर्जा नूं कहिंदे हन। दूसरा पॉइंट है तीव्रता ध्वनि की आवर्ती निर्धारित करती है। थर्ड पॉइंट है तीव्रता की इकाई वाट प्रति वर्ग मीटर है ठीक है। W बटा कोमा वाइट इदा लिख देना तुम जो लिखे हुआ अटिक कर देना तुम इस तरह भी लिख दोगे ना वर्ग मीटर तुम्हें नंबर मिल जाएंगे ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते की है अपना अगला क्वेश्चन है पार्ट सी का फोर्थ क्वेश्चन। चमगादड़ अपना शिकार फड़न लई पराध्वनि का उपयोग किमें करता है वर्णन करो। सो आंसर पर चलते हैं। आंसर से लिखना ये वाला लिखा मैं आंसर। सो पढ़ते आप चमगादड़ अपना शिकार फड़न लई पराध्वनि का उपयोग किमें करते हैं ये क्वेश्चन है वर्णन करो। उत्तर लिखे हुए नीचे चमगादड़ द्वारा छड़ियां गई पराध्वनिया शिकार पतंगे आदि नाल टकरा के वापस आउंदियां हन तां यह परिवर्तित ध्वनिया चमगादड़ के कन्ना तक पहुँचदियां हन। इस तो चमगादड़ शिकार की स्थिति ते शिकार की किस्म का पता लगा लेंदा ठीक है। नैक्सट क्वेश्चन पढ़ते अपना की है अगला अपना पार्ट डी आ जाता ये सारे प्रश्न जरूर है 5 मार्क्स के क्वेश्चन आने तुम्हें 2 क्वेश्चन पूछे जाएंगे जा वाले मैंने जा पार्ट दते होने हरेक क्वेश्चन में 2 पार्ट हो गए ठीक है। पहला क्वेश्चन अपना ये है पार्ट डी का फर्स्ट क्वेश्चन है एक बिजली हीटर की घोषित शक्ति 1500 वॉट है तो 10 घंटे में यह कितनी ऊर्जा का उपयोग करेगा। दूसरा ये पॉइंट मुक्त रूप में डिगदा एक पिंड जो धरती तक पहुँचन तक रुक जाता है इसकी गतिज ऊर्जा का की होंगे है। सो आंसर पर चलते हैं दोनों के आंसर करेंगे पहले फिर जा वाला। हेलो दोस्तों मैंने फर्स्ट पार्ट का आंसर नहीं लगा से अभी सैकंड पार्ट लेके आए हैं तो फर्स्ट पार्ट आप ही लभ लियो अभी पढ़ते अपना उत्तर।
मुक्त रूप विच डिग रहे पिंड दी गतिज ऊर्जा ताप ऊर्जा धुनी ऊर्जा अते पिंड दे आकार परिवर्तन कारण समाई स्थिति ऊर्जा विच परिवर्तित हो जाती है। बस इन्ना ही ना, यस इन्ना ही लिखना दोस्त। अब नेक्स्ट दोस्तों, फर्स्ट बार तुम आप ही आंसर लभ लियो, यदा मैं लभा नहीं सी इस वाले क्वेश्चन का। ठीक है, आप जावले करा दें तुम दोस्तों, मैं तुम जावला करा दिना फर्स्ट वाले का, दोनों पार्ट लैके आए। आप पढ़ लेंगे पहले क्वेश्चन की है। मुक्त रूप विच डिगदे एक पिंड की स्थिति ऊर्जा लगातार घट हुंदी है कि यह ऊर्जा सुरक्षा नियम का उलंघना करता है, कारण दसो। दूसरा है, जब तुम साइकिल चलाते हो तो कितों कितों ऊर्जा उत्पन्न उपरांतरण होती है। सो आंसर पर चलते की है, आंसर लिखना आ रहा, वैसे क्वेश्चन भी लिखा हुआ, आंसर आ लिखा हुआ लिखना। मुक्त रूप में डिग रहे पिंड की स्थिति ऊर्जा घटती जाती है पर गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है, पर दोवें ऊर्जावान का कुल जोड़ स्थिति स्थिर रहता है। ठीक है, इस तरह यह ऊर्जा सुरक्षा नियम की उलंघना नहीं करता। दूसरा भी अपना वो भी लगता उपर करके तुम स्कोर कर लो, ये रहा दूसरा वाला जी भाग, साइकिल चलाते समय कितों कितों की ऊर्जा उपरांतरण होती है। सो आप आंसर पढ़ते हैं, जो असं साइकिल चलाते हाँ तो साड़ियाँ पेशियां मांसपेशियां पेशियां पेशियां की ऊर्जा गतिज ऊर्जा और ताप ऊर्जा में बदलती है। गतिज ऊर्जा नाल साइकिल चलती है और ताप ऊर्जा नाल साड़ी शरीर गर्म हो जाता है। ठीक है, ए सी गर्म हो जाता है। ठीक है, और लास्ट रह थोड़ा जहा लिखे से जी कर लेता तो वीडियो लाइक करते सबसक्राइब नहीं, प्लीज़ लाइक तो सबसक्राइब करो। अपन लास्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, जिदा अस दोनों पार्ट लैके आए हैं। पहला क्वेश्चन ये है अपना अरे वाला पहला क्वेश्चन, दूसरा है कि अपना लास्ट वाला जो फर्स्ट पार्ट है, छूत दे रोगों फैलन तो रोकने लिए तुहाडे स्कूल विच केड़ियां केड़ियां सावधानियां जरूरी हैं, केड़ियां है ना। तो आंसर पर चलते आप, आंसर तो इन्ना लिखना, थोड़ा उपर कर दूँ ता पढ़ने आसान हो। लिखना वाला, छूत दे रोगों फैलन नाल तुहाडे से केड़ियां केड़ियां जरूरी हैं। उत्तर च आ लिखना, फर्स्ट पॉइंट लिखना तुसी, रोगी विद्यार्थी तो दूरी बनाई रखना। दूसरा पॉइंट आ जाना फिर इतने, खांसी और छिकण के मूँह नूं ढक लेना चाहिए है। थर्ड पॉइंट आना सी, इतने फोर्थ लिखे, स्कूल के वातावरण साफ सुथरा रखना। तो लास्ट पॉइंट है साफ पानी, साफ पीण योग पानी की वरतों करना, या साफ पानी पीण योग वरतों करना कि भी लिख सकते, सोई है तो साफ पानी पीना इदा भी कह सकते हो। तो ये तो होर एक क्वेश्चन रह गए ना, सो वह भी पढ़ते हैं। एक अपना जा वाला क्वेश्चन सी आ रहा, टेक करते थे ये वाला टेक ही हो रही वाली। ठीक है, लिखा, समुदाय विच एक डॉक्टर नर्स हेल्थ वर्कर्स आम लोगों नाल गोरियां दा ज़्यादा सामना करता है, वह अपने आप नूं बीमार होने तो किस तरह बचाता है बचाती है। तो आंसर बारे चलते हैं, आंसर तुसी लिखना फर्स्ट पॉइंट, प्रश्न आए तो करता उत्तर दिता नहीं ना, रुक जो देख लेने दो मिनट वेट। आंसर आ जाना इतों आ रहा क्वेश्चन, आंसर लिखा हुआ, डॉक्टर नर्स हेल्थ वर्कर्स अपने आप नूं हेठ लिखे तरीके नाल बीमारी तो बचाता है। फर्स्ट लिख दें तुसी पॉइंट, छूत दे रोगों तो बचने लई उह लई समय समय से टीकाकरण करवाते रहते हैं। दूसरा पॉइंट लिखना तुसी, अपनिया रक्षात्मक प्रणाली नूं मजबूत करन लई डॉक्टर संतुलित भोजन खाते हैं। तो तीसरा पॉइंट लिखना तुसी, खून प्यास आदि की जाँच तो बाद बचे नमूने नूं ध्यान नाल नष्ट करते हैं। तो लास्ट पॉइंट है अपना, छूत दे रोगों वाले मरीजों की जाँच समय मास्क और दस्ताने आदि पहनते हैं। जाँच के समय जब छूत दे रोगों की जाँच करते समय मास्क दस्ताने पाते हैं। लास्ट पॉइंट ये है,
ਬਾਰ ਬਾਰ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਸਾਬਣ ਨਾਲ ਸੈਨੀਟਾਈਜ਼ਰ ਨਾਲ ਸਾਫ਼ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ। ਇਹ ਸੀ ਆਪਣਾ ਸਾਈ ਦਾ ਫੁੱਲੀ ਸੋਲਡ ਕਲਾਸ 9th ਦਾ ਪੇਪਰ। ਜੇਕਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਸਬਜੈਕਟ ਦਾ ਜਾਂ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਕਲਾਸ ਦਾ ਪੇਪਰ ਚਾਹੀਦਾ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਅਸੀਂ ਜਲਦ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਦ ਸੋਲਵ ਹੋਰ ਕੋਈ ਕਲਾਸ ਜਾਂ ਸਬਜੈਕਟ ਦਾ ਪੇਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਾਂਗੇ। ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਨਵੇਂ ਹੋ ਤਾਂ ਪਲੀਜ਼ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਕੇ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰਿਓ ਅਤੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ, ਜਾਂ ਅਗਲੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਨੂੰ ਵੀ ਇਸ ਤੋਂ ਲਾਭ ਮਿਲ ਸਕੇ, ਪ੍ਰੀਖਿਆ ਵਿੱਚ ਅੱਛੇ ਮਾਰਕਸ ਲਾ ਸਕੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ, ਜਲਦੀ ਮਿਲਦੇ ਅਸੀਂ ਨੈਕਸਟ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ। ਤਦ ਤੱਕ ਲਈ ਬਾਏ।